नमस्ते। मेरा तीसरा दिन के चैनल में आप सभी को स्वागत है और आप सभी हमको सपोर्ट करें और अपना प्यार बनाए रखें, हम यही अपेक्षा करते हैं और आपसे। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को भी दबा दीजिए कि हमारा सबसे पहला जो वीडियो होगा सो आप तक पहुंच जाएगा। और आज भी मैं पूरा दिन में क्या क्या करता हूं आप सभी को बताऊंगा। और चलिए अभी तो मैं खाना खाने के लिए जा रहा हूँ, खाना खाकर फिर गैरेज ही जाऊँगा। A few moments later. हाँ तो दोस्तों अब मैं जा रहा हूँ गैरेज, अब देख सकते हैं इधर कीचड़ भी कितना है, ये कीचड़ पार करना पड़ेगा हमको। सब जना को आप सभी में नमस्कार है और हम आज के काम में दमकल बनाने के लिए जा रहे हैं, जो इसका दमकल है। हम दोनों मिलकर बनाएंगे, आप लोग सिर्फ देखते रहिए।